رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه. الحمد لله عدد ما خلق، والحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مجلس میں موجود تمام علماء کرام اور دیگر مقررین، بزرگ حضرات، خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں، اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں آپ تمام کا ایک مرتبہ پھر سے استقبال ہے. مجلس کی مجبوری ہے کہ مجھے آپ کے سامنے خطاب کرنا پڑ رہا ہے، ورنہ یقیناً اہل علم جو سیدھی جانب یہاں علماء اکرام بیٹھے ہوئے اور ادھر لیفٹ سائیڈ میں، ان کی موجودیت میں کبھی نہ ٹھہروں یہاں پر، مجبوری ہے، اسی لیے آپ کے سامنے مختصر وقت میں انشاءاللہ بات کو پیش کرنے کی کوشش کروں گا. وقت 15 سے 20 منٹ دیا گیا ہے، اسی میں انشاءاللہ تکمیل کرنے کی کوشش کریں گے. کوئی چوڑی باتیں نہیں ہیں، صرف 15 لائن لکھ کر لایا ہوں. وہ 15 لائن کے لیے اگر آدھا منٹ لیا تو 7.5 منٹ میں ختم ہو جاتے، ایک منٹ لیا تو 15 منٹ میں انشاءاللہ ختم ہو جاتے. سب سے پہلا اہم نقطہ، عنوان جو دیا گیا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عنوان کے جو الفاظ حدیث دوستو، یہ الفاظ خود ایک ایسا مرتبہ ہے جو قیامت تک صحابہ کے علاوہ کسی اور کو مل ہی نہیں سکتا. اصحاب محمد، اصحاب محمد ہی ہیں، کوئی دوسرا یہ جوتے میں پیر رکھ ہی نہیں سکتا، کسی دوسرے کو مقام و مرتبہ مل ہی نہیں سکتا. اور خود اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منہج جو تابعین کو سکھائے وہ یہ تھا کہ تم میں سے کوئی قائز بھی نہ کرے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پیدا ہوتا، اس لیے کہ یہی دور تمہارے لیے بہتر ہے. اس دور میں جہاں ابو بکر عمر تھے تو وہیں پر ابو جہل ابو طالب بھی تھے، کس کس صف میں ہوتے ہمیں نہیں پتا ہوتا تھا. تو جس دور میں ہم ہیں یہی ہمارے لیے سب سے بہتر ہے. تو سب سے پہلا نقطہ، اصحاب محمد یہ کوئی ٹائٹل یا کوئی معمولی جو سو جملہ الفاظ نہیں ہے، یہ مرتبہ ہے جو کسی اور کو نہیں مل سکتا. دوسری بات، آپ نے اصحاب کہف کے بارے میں بھی پڑھا ہوگا، اصحاب موسیٰ کے بارے میں بھی سنا ہوگا، اصحاب عیسیٰ کے بارے میں بھی سنا ہوگا، لیکن عزیز دوستو یہ تمام اصحاب کا مرتبہ یقیناً اپنی جگہ ہے، لیکن تمام مرتبوں میں میرے اور آپ کے لیے اس امتی ہونے کے ناطے اعلیٰ ترین مرتبہ اگر کسی اصحاب کا ہے تو اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. سب کی عظمت اپنی جگہ، اصحاب محمد کی عظمت اعلیٰ ہمارے نظروں میں. تیسرا اہم نقطہ، اصحاب موسیٰ جو بنی اسرائیل کے تھے، اصحاب عیسیٰ جو بنی اسرائیل کے تھے، کیونکہ دونوں پیغمبر اسی بنی اسرائیل قوم کی طرف بھیجے گئے جن پر تورات اور انجیل دونوں کا جو نزول ہو گیا. عزیز دوستو اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبے کا اندازہ یہ لگائیے کہ اصحاب موسیٰ علیہ السلام اور اصحاب عیسیٰ علیہ السلام کو ابھی اصحاب محمد پیدا نہیں ہوئے تھے، اصحاب موسیٰ اصحاب عیسیٰ کو اصحاب محمد کا تعارف کروا دیا گیا تھا. قرآن مجید میں اللہ نے ارشاد فرما ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنجِيلِ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ جس کی صفتیں قرآن مجید میں بیان کی ہے، ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنجِيلِ، کہ ان کے پیدا ہونے سے پہلے تورات اور انجیل کا جو نزول ہوا اس میں ان کا ذکر آ گیا تھا، اور اصحاب موسیٰ اصحاب عیسیٰ کو پڑھایا گیا یہ محمد کے اصحاب آنے والے دنیا کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم. مرتبہ اندازہ لگائیے جن کا تذکرہ ان کی پیدائش سے پہلے تورات اور انجیل میں اس نبی کے ساتھ ہو گیا جس نبی کے وہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چوتھا نقطہ، پوری امت کو قرآن مجید میں اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے عموم میں اطیع اللہ و اطیع الرسول کی ترغیب دی گئی، تعلیم دی گئی، حکم دیا گیا، واجب ہے، لازم ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا. لیکن بحیثیت امت صحابہ اکرام بھی اس امت کا حصہ ہے اور اس امت کی سب سے پہلی صفال ہیں،
अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल में के बाद अगर इस उम्मत को उम्मत में से किसी भी की इत्तेबा का हुक्म दिया गया तो सूरह तौबा में वल्लदीन तबहुम बिहसान, जो सहाबा के नक्शे कदम पर इनके अकीदे इनके अमल पर सिदके दिल के साथ चलेगा रदियल्लाहु अन्हु व रदवान, ये रिजा का ऐलान सिर्फ सहाबा के लिए नहीं है, सहाबा के नक्शे कदम पर चलने वालों के लिए भी ये रिजा का ऐलान अल्लाह ने कर दिया है। वल्लदीन तबहुम बिहसान, जहां मुहाजिर और अंसार का जिक्र किया गया, अस्हाब मोहम्मद का जिक्र किया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहीं इनके अकीदे इनके आमाल की इत्तेबा करने वालों के भी अल्लाह ने रिदा का ऐलान किया। पांचवा नुक्ता, यह अस्हाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा हदीस दोस्तों, कि उलमाए किराम ने कहा तौरात वो किताब है जो अल्लाह की हाथ की लिखी हुई मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई। अस्हाब मोहम्मद का मर्तबा यह भी है कि कुरान मजीद कलामुल्लाह है, अल्लाह ने कलाम किया, यकीनन हम ईमान लाए। कुरान मजीद अल्लाह के कलाम को सुनकर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कलाम किया, हम ईमान लाए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम से सुन के याद करके असहाबे मोहम्मद से कलाम किया, अगर हाथों से लिखने का एजाज है तो असहाबे मोहम्मद को कुरान लिखने का एजाज मिला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये क्या कम नेकी है कि इनकी अमानतदारी पे जो दुनिया आज उंगली उठा रही है, इनकी अमानतदारी को, इनके दिलों को अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया कि सारी इंसानियत के दिलों को जांचने के बाद अल्लाह ने असहाबे मोहम्मद के दिलों को चुन लिया नबी का साथी बनाने के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। छठा नुक्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़यामत से पहले ऐसे लोग आएंगे जो मसनदों पर बैठे होंगे और तुम्हारे सामने ये कहेंगे कि हमारे और तुम्हारे दरमियान अगर कोई चीज़ फ़र्क करने वाली है, फैसला करने वाली है, तो वो अल्लाह की किताब है, लिहाजा अल्लाह की किताब में जो हुक्म है मानेंगे और अल्लाह की किताब में जिस बात का जिक्र नहीं उसे नहीं मानेंगे। यही हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा जान लो मुझे कुरान अता किया गया और इस जैसी एक चीज़ वही गैर मतलू हदीस भी अता की गई। कुरान के साथ साथ हदीस लिखने वाले, याद करने वाले, उम्मत तक पहुँचाने वाले सिर्फ असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिखने का एजाज हदीस तो मामूली बात नहीं है, पूरी अमानतदार दिलों को चुनना पड़ता और नबी ने नहीं चुना, अल्लाह ने चुन लिया इनके जोसो दिलों को। सातवा नुक्ता, पूरी उम्मत में तड़प है और हमारी भी तड़प है और दुआ है कि अल्लाह लम्हे भर के लिए भी जहन्नम का मंजर मत दिखा, अमीन, लम्हे भर के लिए भी। सातवा नुक्ता हदीस 200 असहाबे मोहम्मद का मरतबा के बिला जहन्नम में लम्हे भर के लिए जाए बगैर जो रास्ते जन्नत में जाने वाले हैं अल्लाह की कसम असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कहने वाले अबू बकर का ईमान साबित कर लो चिल्ला लो, उमर का ईमान साबित कर लो चिल्ला लो, हजरत आयशा पे जिना की तोहमत लगा लो चिल्ला लो, लेकिन बिना जहन्नम के जाने वाले असहाबे मोहम्मद है जो रास्ते जन्नत में जाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आठवा नुक्ता, उम्मत में शेख आरके नूर रहमतुल्लाह ने कहा अल्लाह उनकी मगफिरत करे, उनवान देख के आज शेख आरके नूर मोहम्मद याद आ गया। अभी 8 साल पहले चेन्नई से फ़ोन कर रहे थे शेख मे को, बोले काजिम हैदराबाद के सेंट्रल में असहाबे मोहम्मद नाम से कॉन्फ्रेंस हमको रखना है, तुम्हारी टीम करती क्या? मैं बोला शेख लब्बैक, हाजिर है हम करने के लिए, लेकिन वो कॉन्फ्रेंस भी दिल्ली चले गई थी। अल्लाह शेख की मगफिरत करे, शेख के दर्जात को बुलंद करे, शेख की कब्र को नूर से भर दे और उनके अहल व अयाल की ज़िंदगी में रहमत और बरकतें नाजिल करें, आमीन। आठवा नुक्ता, इस उम्मत में हदीस दोस्तों शेख आरगन मोहम्मद ही ने, जब हम उनसे किताबु तौहीद शेख अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह की पढ़ रहे थे हैदराबाद में, तो शेख ने कहा था जितने फिरके इस उम्मत में बनेंगे सिर्फ अकीदे की वजह से बनेंगे। और अकीदा मतलब क्या, कई मरतबा आपको कहा अकीदा मतलब 6 बातें जहन में आना, अल्लाह, फरिश्ते, किताब, पैगंबर, आखिरत, अच्छी बुरी तकदीर, ये 6 सब्जेक्ट जो ईमान के अरकान है इनसे मुताल्लिक कुरान और सुन्नत में जो कहा गया जैसे कहा गया बगैर गलत तफसीर के और जैसे सहाबा का अकीदा था वैसे ही ईमान लाना। अगर इससे हटके कोई गलत तफसीर करने वाला आलिम के छोले में हो या हमारे जैसा कोई और गैर जैसो आलिम होने दो, कभी ऐसे लोगों की बात नहीं मान सकते। कहा इस उम्मत में 73 फिरके होंगे अकीदे और अमल के, अकीदे की बिना पर,
लेकिन सिर्फ एक फिरका होगा जो जन्नत में राज जाएगा, वो फिरकतु नाजिया सिवा साबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मान अलैहिल यौम साबी, जो मेरे और मेरे सहाबा के नक्शे कदम पर कयामत तक आने वाले लोग चलेंगे वो भी फिरकतु नाजिया में हो जाएंगे, लेकिन हकीकी फिरका वो असहाबे मोहम्मद है, उनके सिवा कोई और नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिरकतु नाजिया, नौवां नुक्ता, कुरान मजीद को सबसे पहले हिफ्ज करने का जो एजाज मिला वो अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला। सबसे पहले हाफिज आप ही हैं, इसलिए कि कुरान मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख नहीं सकते थे, ना लिखे हुए को देख के पढ़ सकते थे। जिब्रील अलैहिस्सलाम की जब मौजूदगी किसी कुरान मजीद की आयत की वही लेकर आते तो उस वक्त तक रुक जाते जिब्रील अलैहिस्सलाम जब तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद नहीं कर लेते। याद होता तो सहाबा को लिखवा देते। लेकिन हदीस 200 अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कुरान मजीद और अहादीस को सबसे पहले याद करने वाले सिर्फ असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई, ये कुरान मजीद ऐसा कंपाइल्ड पोजिशन में नहीं था, एक जगह किताब की शक्ल में नहीं था, चमड़ों पर था, पत्थों पर था, नाटों पर था, जिस शक्ल में लिखा गया था था। और सहाबा कराम वफात के बाद फैल भी गए थे, वफात के बाद क्या हजतुल विदा से फैल गए थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के दिन कुरान कंपाइल शक्ल में नहीं था, तो अहले इल्म ने यह कहा कि इस वजह से भी सहाबा कराम को कुरान कंपाइल और किताब की शक्ल में मिलने की जरूरत नहीं थी। अक्सरियत सहाबा की, मर्दों की और औरतों की, सबके सब हाफिज कुरान थे, सबके सब हाफिज हदीस थे, अक्सरियत इनकी हाफिज कुरान थी। और हदीस दोस्तों नुकता जो मैं बोलना चाह रहा हूं आठ, ये नौवा, कि कुरान और हदीस को लिखना, इसको याद करना और इसको उम्मत तक पूरी अमानतदारी के साथ अगर पहुंचाने की अल्लाह ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को जिम्मेदारी दी तो सिर्फ असहाबे मोहम्मद को दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और क्या अमानतदारी, अल्लाहु अकबर, क्या अमानतदारी। कयामत तक अल्लाह अज़्ज़ा वज़्ज़ा जब कहा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, मैंने इस दीन को नादिल किया और मैं इस दीन की इबादत करूंगा, तो कुरान की सिर्फ अरबी जबान इसमें नहीं, कुरान की लगत भी, कुरान के माना भी, कुरान समझने के लिए हदीस भी, और हदीस बयान करने वाले सहाबा भी, इनकी जिंदगी भी कयामत तक महफूज रहेगी। असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमानतदार। अमानतदारी की तीन मिसालें, वक्त कम है, आप तसव्वुर करके देखिए किस लेवल की अमानतदारी थी। हत्ता के सहाबा कराम हदीसें लिखने वाले कहते हैं हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी मरहलों तक यह भी देख लिए कि आपकी दाढ़ी और सर में 20 से ज्यादा सफेद बाल नहीं थे। यह है अमानतदारी की मिसाल। अमानतदारी ये के कहते हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुस्कुराते हुए देखते थे, बहुत कम ही आप बहुत ज्यादा हंसते थे। एक मरतबा हमने हंसते हुए ऐसे देखा, ऐसे मुस्कुराए कि पीछे के दांत भी नजर आ गए। ये अमानतदारी है। हमने ये भी कहा हजरत आयशा जब सजदे में बंदा होता है सजदे में पीछे के दो पैर मिलाकर होना होता है, यह अमानतदारी हदीस। तो हालत नींद में जब आप करमट ली थी, आपका हाथ अल्लाह के नबी सल्लम की एड़ियों पर पड़ा था जब आप सल्लम सजदे की हालत में थे, इसी हदीस से इस्तेदलाल लेते उलमाए कराम ने कहा अगर पैर सजदे की हालत में खुले रहते हजरत आयशा का हाथ बीच में गिर जाता, पैर मिले हुए थे इसलिए हाथ ऊपर रह गया। यह नींद में अमानतदारी है असहाबे मोहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नींद तो नींद, इनकी अमानतदारी हदीस दोस्तों के ख्वाबों में इस नबी की शरीयत को महफूज कर लिए। मदीने में अजान के लिए मशवरा हुआ कि मस्जिद नबी की तामीर जब की गई तो कहा शोले जलाएंगे, किसी ने लोग आग को भड़कते हुए देखकर नमाज के लिए आ जाएंगे, किसी ने कहा भोंपू बजाएंगे आवाज निकलेगी तो लोग नमाज के आएंगे। इन्हीं बातों का मशवरा चल रहा था असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर रात को जब सोने के लिए गए कि अपने सुबह फजर की नमाज के बाद आकर अल्लाह के नबी सल्लम से ख्वाब का जिक्र करते हुए कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने रात को ख्वाब में ये देखा है, मैं बाजार में एक दुकान को सामान खरीदने जाता हूँ, उस दुकान पर मैंने भोंपू देखा, भोंकू यानी फूंक मारने चीज है। मैंने दुकानदार से कहा क्या मुझे भोपू बेचेगा, दुकानदार ने कहा बेचूंगा लेकिन तू भोपू लेके करेगा क्या। ये ख्वाब है सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अमानतदारी ख्वाबों से लेकर आना। कर रात का ख्वाब आप बयान कर दीजिए, वीडियो में एक घंटा देता हूं आपको, 1000 रुपए इनाम है, लम्हा लम्हा बयान नहीं कर सकते आप। उसने कहा कि भोपू लेकर क्या करेगा, यह सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं जब नमाज का वक्त होगा तो भोपू बजाऊंगा, आवाज सुनकर लोग नमाज के लिए जमा हो जाएंगे। वो दुकानदार ख्वाब में कहता है अरे भोपू क्यों बजा,
जाता है। जब नमाज के वक्त लोगों को तुझे बुलाना है, ये पढ़ दिया कर, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, हैया अला सला हैया अला फला ला इलाहा इल्लल्लाह तक पूरे अज़ान के कलिमात पहली मर्तबा ख्वाब में सुने। उठकर आकर कहते हैं नींद के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कल ख्वाब में ये मामला हो गया, ख्वाब में अज़ान के कलिमात मैंने जो सुने हैं 100% आपको सुना दिया। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आज से मस्जिद नबी में जब लोगों को नमाज के लिए बुलाया जाएगा, यही कलिमात पढ़ना जो सहाबी रसूल ने नमाज ख्वाब में सुने हैं। ख्वाब से निकाल के लाया थी दोस्तों, ये अमानतदारी है, अपने ख्वाबों को नहीं भूलने वाले। अब जब अजां पहली मर्तबा दी गई, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु नींद में थे, उठकर अपना तहबंद पकड़कर मस्जिद नबी आते हैं, कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस जात की कसम है जिसने आपको हक के साथ नबी बनाकर भेजा है, ये जो कलीमात आज मस्जिद नबी दिए गए, अभी अभी मैं अपने ख्वाब में कलीमा सुनकर आ रहा हूं। यह असहाबे मोहम्मद का मर्तबा है अजीज दोस्तों, अमानतदारी इसे कहते हैं। अब किसी को इनकी अमानतदारी हजम नहीं होती तो तुम्हारा कुफ्र पे फिर मरना है, याद रखो। फिर दसवां नुक्ता, जो असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफरत करे या उनकी अमानतदारी पे शक करे, दिल्ली के एक बहुत बड़े मशहूर आलिम साहब अहले हदीस के जैन, खास टारगेट जो किया जा रहा मौदूदी को फला को, आपके इख्तियार है करें, मैं आपको दावत दे रहा हूं, मैं इस वीडियो के जरिए मौलाना साहब जरा सलमान नदवी पे भी मुंह खोलिए कि जिसने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन मर्तबे मर्तबे वाले, उनको दरबारी कह दिया था, भूलने वाला कह दिया था, जो याद रखे अस्हाब से रसूलुल्लाह सल्लम से नफरत करने वाला, इनकी अमानतदारी पे शक करने वाला काफिर है, अगर इसी हाल में मौत हो गई तो भी नफरत नहीं कर सकते अस्हाब रसूल सल्लम में से किसी सहाबी रसूल से भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मौजूदा दौर में पनप गए मुनकिरीन हदीस, दुश्मन हदीस, मुनकिरे सहाबा, दुश्मन सहाबा फैल गए, इनके ऊपर काम करने की जरूरत है उम्मत को अगर जो सो दीन पर कायम रखना है। ग्यारहवां नुक्ता, असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से किसी एक से भी नफरत करना क्या है दर हकीकत में अजीज दोस्तों, किसी एक से भी नफरत कर लेना, इन असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो दीन का लाहेवा हिस्सा, रिवायतों का हिस्सा, जो हदीस का हिस्सा, कुरान की तफसीर समझने का हिस्सा, किसी एक सहाबी से नफरत, वो सारी रिवायतों से नफरत है। किसी एक सही रिवायत से नफरत करना रिसालत का इनकार है, रिसालत का इनकार कुफ्र है, ये भी शेखार के नूर मोहम्मद ने अपने दर्स में हमें सिखा दिया। किसी एक रिवायत, सलमान नदवी का वो जुमला जो अबू हुरैरा को दरबारी करके उनकी अजमत गिराने की कोशिश की हदीस दोस्तों, अगर उसकी बातों में लोग आ गए 4000 से ज्यादा हदीसों की अजमत तुम्हारे करीब गिर जाएगी। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को गाली देने वाले या उनकी अजमत को गिराने वालों की बातों में अगर तुम आ गए 2000 से जायद हदीसों का अजमत तुम्हारे करीब गिर जाएगी। ईमान क्या बाकी रह गया फिर? अरे कुतुबे सित्ता में यही रावियों ने 90% से ज्यादा हदीस जो कुरान समझने के लिए जरूरी है वो लाके हमारे सामने रख दिए। अगर असहाबे मोहम्मद की अजमत चली गई तो हदीसों की अजमत चली गई, अगर हदीसों की अजमत चली गई तो ईमानी दिलों से निकल गया। 12वां नुक्ता, थोड़ा समझ लीजिए इस नुक्ते को, जिस अकीदे पर ईमान के 6 अरकान के मामले में जिस अकीदे पर असहाबे रसूलुल्लाह सल्लम का इत्तेफाक है और जिस अमल पर असहाबे रसूलुल्लाह सल्लम सल्लम का इत्तेफाक है, उस अकीदे उस अमल पर उम्मत में अगर किसी आलिम या आम आदमी को इख्तिलाफ हो गया, यही सबसे बड़ी गुमराही है, यहीं से गुमराही गुनाह कबीरा बिदात और कुफ्र का आगाज यहीं से होता। मिसाल के तौर पर सहाबाए कराम का अकीदा है अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह कहां पर मुस्तवी है? अगर कोई यह कह रहा अकीदे के बाब में अल्लाह हर जगह है, मौलाना अर्शद मदनी साहब आप अगर दिल्ली में उठ के बयानबाजी कर दिए तो आपने उम्मत मुस्लिमा के सामने गुमराही की बात रखी, मीडिया के जरिए आपकी बात आई, जरूर जवाब सुनना पड़ेगा आपको भी, आपके मानने वालों को भी। जहां यह कह दिया गया
कि अल्लाह और कौम एक ही है। नऊज बिल्ला वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना। अरे सारे अच्छे नाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लिए कौन से तुम रखो से जो अल्लाह ने उसके नाम रखे। वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना, वो सब के सब हुस्न पर है। अल्लाह और कौम एक है। किसी ने इनसे कह दिया कि भाई तुम किसकी जो पूजा करते, उन्होंने कहा कि हम ओम की पूजा करते, तो फिर किसी ने यह कह दिया अगर तुम ओम की पूजा करते हो तो ओम क्या है, कहा ओम हवा है, हवा हर जगह है। अरे यही तो है, अल्लाह भी हर जगह है और अल्लाह हर चीज में समाए हुआ है। सूफियत वहदतुल वदूद, हर चीज में अल्लाह का इकरार करना कुफ्र है। अगर असहाबे मोहम्मद सल्लम के अकीदे में अगर बिगाड़ आ गया, इख्तलाफ आ गया, कोई भी दर्जे के आप होंगे, याद रखिए यहीं से गुमराही और कुफर का आगाज होता। अफसोस की बात है, जिस मर्तबे व्यास फायज है अर्शद मदनी साहब, आपको उम्मत के सामने सही अकीदा रखना पड़ेगा। अबू मंजूर माथूटी से अकीदे की किताबें छोड़िए, अकीदे का मामला असहाबे मोहम्मद से लिया जाएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वैसे ही अमल में, अमल के मामले में भी अगर असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस अमल पे इत्तेफाक था उस अमल से अगर रुगर्दानी करे वहीं से बिदात का इजाद होता। इंतकाल होने के बाद क्या करते थे असहाबे मोहम्मद सबको पता है। इंतकाल होने के बाद आप पारों का सेट ला लेके पढ़ के मुर्दे को बकचने की कोशिश करेंगे, यहीं से बिदातों का आगाज होता। दो ही मिसालें आपके सामने दी हूं, वक्त कम है, घूर रहे हैं लोग। 13वां नुक्ता, ये बड़ा अहम है मौजूदा जमाने में, इसलिए कि आपको इंजीनियर मिर्जा शेख मोहम्मद लंदन में बैठ के जो कर रहा हूं, गामिदी फतेह दरवाजे में बैठ के करने वाले, जमलुल लैल पान मंडी में करने वाले, किशनबाग शादी खाने में, महबूब शादी खाने में करने वाले, ऐसे कई लोग हैं जिनका अकीदा यहां पकड़ा जाता। 14th पॉइंट कि असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसी शख्सियत पर या किसी सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इत्तेफाक हो चुका, मान चुके उनकी अमानतदारी, उनकी सच्चाई को, असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस पर इत्तेफाक था, इत्तेहाद था, उस शख्सियत पे अगर आप नफरत करते हैं यह भी कुफर का दरवाजा खोल देता फिर आपके लिए। मिसाल इंजीनियर मिर्जा में क्या आते, दो नाम अमीरे माविया उठे बैठे। इंजीनियर तू सूरे तौबा की निकाल दे कुरान में से आए थे, उसके बाद कुरान रख ले तेरे पास। सूरत तौबा की अगर आए थे किसी ने लिखी है नुजूल के बाद तो अमीरे माविया ने लिखी रजी अल्लाह अन, इनकी नफरत में कुरान में सूरह तौबा पढ़ना भूल जाएगा। अगर आप तमाम असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमीरे माविया पे इत्तेफाक नहीं था, वो हदीस तू आज 2023-2022 में पढ़ के सुना रहा कि एक फिरका एक 150 लश्कर निकलेगा और वो जहन्नम की तरफ बुलाएगा तो ये जन्नत की तरफ बुला रहे, ये हदीस पगले या असहाबे मोहम्मद के सामने पड़ी गई, उसके बावजूद अमीरे माविया पर इत्तेफाक और इत्तेहाद था। तू आज 2020-22 में उठ के अगर अमीरे माविया के खिलाफ हो रहा है तो असहाबे मोहम्मद का दुश्मन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और असहाबे मोहम्मद का दुश्मन काफिर है। फतवा निकलने के टाइम निकलने दो, अकीदा हमारा यही रहेगा बस। 15वां पॉइंट, जिन लोगों की इज्जत, दो तीन पॉइंट आए, 16 पे खत्म है, 18 जिन लोगों की इज्जत, एहतराम, कदर, अजमत असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थी, उनमें से किसी एक के भी लिए हमारे दिल में रत्ती बराबर नफरत भी आ गई, यह भी कुफर का दरवाजा खोल देता। रहते शियाओं में मशहूर अबू बकर को गाली देने वाले, असहाबे मोहम्मद तो मोहब्बत करने वाले ना, उमर को गाली देने वाले, उस्मान को गाली देने वाले, हजरत आयशा को गाली देने वाले, अल्लाह इन तमाम से राजी हो जाए। इनमें से अगर हम जिस पर मोहब्बत है उनमें से अगर हम किसी से अगर नफरत कर रहे हैं, एतराज कर रहे हैं तो ये भी कुफर का दरवाजा खोल देता। मिसाल अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिलाफत के 2.5 साल का दौर जब खत्म हुआ,
नेक्स्ट खलीफा को अपॉइंट कर देना था, आप चाह रहे थे जिंदगी में ये मामला कर देना था कि मेरे इंतकाल के बाद फितने फसाद नहीं होना। उस्मान बिन अफ्फान रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाए। देखो अदीज दोस्तों, अजमत और मोहब्बत जब असहाबे रसूल सल्लम के करीब किसी एक सहाबी की भी हो जाए, उठकर अगर तुम उससे नफरत करोगे कुफर का दरवाजा खुल जाएगा। हजरत उस्मान को बिठाया, लिखा है तहरीर, तहरीर लिखा रहे थे, कहा कि मेरे बाद, तहरीर के जुमले लिखाने के बाद जब इस जुमले पर आए कि मेरे बाद तुम, नाम बोलने वाले थे, बेहोश हो गए। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु पर बेहोशी तारी हो गई, मौत का वक्त करीब है, कुछ दिन की बात है। हजरत उस्मान ये समझे कि हजरत अबू बकर का इंतकाल हो गया, बगैर पूछे, कोई डिक्टेशन भी नहीं हुआ था, उमर बिन खत्ताब नाम लिख दिया वहां। जिसकी मोहब्बत, जिसकी अजमत असहाबे मोहम्मद सल्लम के करीब है, उसमें से एक की भी नफरत अगर है तो कुफर का दरवाजा खोल देता वो मामला। कुछ ही देर में आपको होश आया, हजरत उस्मान को पूछे कहां तक लिखा था मैं, बोले अब यहां तक लिखे थे लेकिन मैं नाम कुछ लिख दिया। कहा उस्मान यही अल्लाह की हिदायत है, मेरी जुबान पे वही नाम निकलने वाला था, उमर बिन खत्ताब, लिखो उमर बिन खत्ताब। तहरीर लिए, मस्जिद नबी में सहाबा कराम असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तहरीर को इशारा कर कहा असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तहरीर में तुम्हारे लिए, तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ नहीं होने के लिए, तुम्हारे लिए एक अमीर और खलीफा को मुंतकब कर दिया हूं, क्या इसको इकरार कर लोगे? सुन लो शियो, सब ने कहा यकीनन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु इत्तेफाक है। हजरत अली की आवाज उठी, किसकी? एक गाली देने वालों सुन लो, अबू बकर उमर की अजमत की राह के अली की अजमत उठाने वालों सुन लो, अली की आवाज आई रज़ियल्लाहु अन्हु, कहा नहीं मानेंगे सिर्फ इस शर्त पर अगर उसमें उमर का नाम होगा तो मानेंगे, बस। का वही है, सारे असहाबे रसूलुल्लाह सल्लम की दिल में अजमत और मोहब्बत उमर की है, अगर हम में अगर किसी में मोहब्बत हटके नफरत की वो भी आ गए हजरत उमर के खिलाफ, कुफर का दरवाजा खुल जाएगा। 15वां पॉइंट, कुरान मजीद में बेशतर मुकामात पे आपने सुना होगा वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात, मुसलमान से ऊंचा दर्जा ईमान वालों का। हदीस दोस्तों, इस उम्मत के सबसे पहले कोई मुसलमान है तो असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस उम्मत के सबसे पहले मोमिन दर्जे पर है तो असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईमान की ये मोमिनियत कयामत तक अगर किसी के पास रहेगी तो असहाबे मोहम्मद के पास रहेगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाकी सबका ईमान का दर्जा इनके नीचे। 16वां नुक्ता, इस उम्मत के मेरे मौजूद उलमाए किराम यहां बैठे हुए, इनका जूता मेरा सर, इनकी कदर हमारे दिलों में है। असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के सबसे पहले उलमाए कराम है, और ऐसे दर्जे के उलमा कयामत तक कोई और नहीं हो सकता असहाबे मोहम्मद जैसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह ने किताब आलमुल मोकीन रब्बिल आलमीन के अंदर ताबईन की दर्स का हवाला देते हुए लिखते हैं, जहां अल्लाह ने कहा या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र, कि तुम में साहिबे अम्र दर्जे वाले मनसब वाले लोगों की इत्तिबा करना, ताबईन के करीब कहा कि उलिल अम्र में सबसे पहले सिवा साहबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तफसीर सिखाने वाले, हदीस सिखाने वाले, फतवा देने वाले, आला दीन को सिखाने वाले, अगर इनकी अजमत चली गई, याद रखो कभी उलमा की अजमत दिलों के अंदर नहीं आ सकती। जब तक इनकी अजमत बाकी रहेगी, ये उलमाए कराम जो इनके तदरीस, इनके दर्स, इनकी मोहब्बत हमारे सीनों में डालते, उसी वक्त तक इनकी मोहब्बत बाकी रहेगी। 17वां नुक्ता, उसके बाद 18वां आखिरी, उम्मत में इख्तिलाफ है, फिरके में बटे हुए हैं, नाफ पे बनना की, हाथ सीने पे बनना की, फलां करना की, 8 रकात पढ़ना की, 20 रकात पढ़ना की, अल्लाह हर जगह है कि अल्लाह अर्श पे है कि, तमाम इख्तिलाफ का मसला सिर्फ एक ही है, हल एक ही है कि असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकीदे और अमल पे इत्तेफाक कर लो, सारे इख्तिलाफ जो सो तुम्हारे हल हो जाएंगे। वरना जब तक उन्हों ओम अल्लाह एक ही है बोलते रहते, इन हर जगह है बोलते रहते, खादियानी आके मेरे को बोला डिबेट करते वक्त में, मेरे उसके पीछे पानी की गिलास रखी हुई थी, अरे कोमल साहब पानी की गिलास है, पानी की गिलास मेरे दरमियान 70 पर्दे हटाओ अल्लाह देखता बोला। तो ऐसे बेवकूफ़ बातें करने वाले, बेवकूफ़ अकीदे वाले बहुत रहते हैं।
उसके लिए साहब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकीदे और अमल पे इत्तेफाक जरूरी है। अकीदा क्या है? छह बातें जहन में बिजली की तरह चमकते रहना। 18वां आखिरी नुक्ता, जब भी असहाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता अजीज दोस्तों, याद रखो इसमें दोनों ग्रुप शामिल हैं, धोखे में नहीं आ जाना। इल्म की कमी की वजह से अपनी नस्लों को दर्द देना मत भूल जाइए। जब भी असहाब मोहम्मद का नाम आता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखो वो लोग भी हैं जिनकी अजमत और तारीफ बयान की जाती है, और वो भी हैं जिनको कुफार अपनी जुबान से गाली देते हैं, वो सबके सब असहाबे मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनकी गाली देने से उनकी अजमत खत्म नहीं होती, ये उनकी अजमत है, उनका मकाम है। इस वजह से उन्हें बुरा कहा जा रहा, उन्हें गाली दी जा रही, उनके अकीदे को बुरा कहा जा रहा। क्यों? अभी इलियास भाई बताए कि दुनिया के अंदर किस चीज का डंका वो लोग बजाए थे। 18 पॉइंट्स हो गया हदीस दोस्तों, अब आखिरी कुछ तो रहता ना, इनकी अजमत तो यूं बयान हो गई, लेकिन हदीस दोस्तों इनकी फिक्र जो हमारे लिए थी वो बात सुन लीजिए। 1450 साल तो हो गए हिजरत करके, 1444 साल हुए, 13 साल उधर के मिलाए, तो 1450 साल के ऊपर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में नबी का ऐलान करके हो गए तकमील। मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस सुना रहे हैं, फिक्र आज हमारी है। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दज्जाल निकलने से 3 साल पहले ही आसमान और जमीन से एक तिहाई बारिश और अनाज रोक लिया जाएगा। दज्जाल निकलने से 2 साल पहले मजीद 1/3 बारिश और मजीद 1/3 अनाज रोक लिया जाएगा, यानी 3 में का 2 हिस्से रुक जाएंगे। और कहा दज्जाल निकलने से 1 साल पहले आसमान का बखिया बारिश का 1/3 हिस्सा, जमीन के अनाज का 1/3 हिस्सा रुक लिया जाएगा, ना बारिश बरसने वाली है ना जमीन अनाज उगाने वाली है। 1450 साल पहले उनके सामने हदीस हो रही जिसे असहाबे मोहम्मद कहा जाता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिकर यहां असहाबे मोहम्मद कॉन्फ्रेंस वालों की जमाने में कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस जमाने में जब दज्जाल निकलने से पहले ना बारिश होने वाली ना आगाज होने वाला है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन उस दिनों में क्या खाएंगे पियेंगे। फिकर किसकी है? हमारे दौर में भी नहीं निकला, उन्हें हमारी नस्लों में निकलता, हमारे आगे जिंदगी में निकलता नहीं पता। फिकर ये होती, अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा घबराओ नहीं, तकबीर तहलील तहमीद अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, मेरे बंद मेरी उम्मती अल्लाह के बंदे तकबीर तहलील तहमीद कहते चले जाएंगे, अल्लाह उनके जिस्म को तवाना याता करता चला जाएगा। फिकर वो है, दर हकीकत में इल्म पहुंचाना मकसद था दोस्तों। ऐसे ऐसे सवालात इनके, ऐसे ऐसे सवालात इल्म को निकाल कर हमारे सामने रख दिए, इनके सवालात दीन सीखने का बहुत बड़ा हिस्सा है। फिर वही फिक्र, वही सवालात, वही तकबीर अल्लाहु अकबर कहना साहबा का एक और मजलिस में, न जाने हम में से कितनों के लिए इंशाल्लाह जन्नत का फैसला हो गया। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हदीस में, इस बात हदीस सुना के बात खत्म कर दो इंशाल्लाह, कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल क़यामत के दिन आदम अलैहि सलाम से कहेंगे कि जन्नत में जाने वाले अपनी औलाद को अलग कर दो, जहन्नम में जाने वाली अपनी औलाद को अलग कर दो। तो आदम अलैहि सलाम कहेंगे या रब्बी कितने में से कितने अलग करूं? 1000 का रेशियो बताया जाएगा, 1-1000 की टुकड़ी में से 999 को जहन्नम के लिए अलग करो, 1 को जन्नत के लिए अलग करो। जब बात ईमान की आ जाती तो पहली फिक्र साहबा आगे रहते थे। जब हदीस का इतना जुमला सुना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो साहबा इकराम बोले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में से वो एक कौन होगा जरा बता दीजिए। फिर हर 1000 के रेशियो में एक चुना जाएगा, 999 उधर जाने वाले हैं, बहुत कम पॉसिबिलिटी बच गई, अब हम में से वो एक एक कौन है आप बता दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी, 999 अल्लाह अज़्ज़ा वजल, याजूज एक कबीले का नाम है इंसानों के, माजूज एक कौम का नाम है इंसानों के, कहा याजूज माजूज में से 999 डालेगा और मेरी उम्मत तुम में से एक एक को चुनकर अल्लाह जन्नत में डालेगा। जैसे हदीस सुने साहबा की सुन्नत कही है, साहबा कराम ने कहा अल्लाहु अकबर, क्या कहा? खुशखबरी आ गई। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे उम्मीद है मेरे रब से, ये सहाला के सहालात, मुझे उम्मीद है मेरे रब से कि जन्नतियों में आदम अलैहि सलाम की उम्मत से लेकर मेरी उम्मत तक जितने होंगे 1/3 जन्नतियों की तादाद मेरी उम्मत की होंगी अल्हम्दुलिल्लाह। साहबा ने सुनकर कहा अल्लाहु अकबर। जैसे फिर तकबीर कही, फिर खुशखबरी आ गई,
कहा मुझे उम्मीद है मेरे रब से अजीज दोस्तों या साहब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो तकबीर कहना वो तड़प है अल्लाह के नबी सल्लम, मांगिए अल्लाह से मांगिए। फिर तकबीर कही गई अल्लाहु अकबर, कहा मुझे उम्मीद है मेरी उम्मत का आधा, जितने जन्नती होंगे जन्नतियों में आधा हिस्सा मेरी उम्मत का होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आदम अलैहि सलाम से लेकर कयामत तक आने वाले लोगों में जो लोग जन्नत में जाएंगे 50% अपनी जो नबी सल्लम की उम्मत है। फिर साहबा ने कहा अल्लाहु अकबर। अब 100% की तो बात नहीं थी लेकिन बात 100% की हो गई जैसा दिख रहा हूं। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी उम्मत की मिसाल जन्नतियों की तादाद की ऐसे ही है गोया एक सफेद बाल वाली बैल है कि जिसकी खाल पूरी सफेद है, उस पर गिनती के चंद काले बाल हैं, वो पूरी सफेद बालों की जो तादाद है और काले चमकने वाले चंद बाल है वो दूसरी उम्मतों के लोग है, सारे सफेद बालों की मिसाल मेरी उम्मत की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो तादाद में अगर शामिल होना है असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को समझना है, इनके अकीदे को समझना है, इनके अमल को समझना है। अल्लाह अकीदे और अमल पे असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोगों में शामिल कर ले, फिरकत नाजिया में शामिल कर ले और आखिरत में भी अल्लाह असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ अता कर। व सल्लल्लाहु अला नबीना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम। मजीद उलमा और मुकर्ररीन के बयानात सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जज़ाकअल्लाह।